थंडा काश आपको जमिति भी होता ताहा तुरंत बंद हो। आज मैं आपको दुईटी उपचार बनाइबा सिखाइबी जहाँ बहुत पुरातन कालरू थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करने प्रयोग हो आसुछि। जो मानकर छाती रे कफ जमा हो रही अच्छे से बहुत लाभकारी अटे। यहाकू पिलाटू बुढ़ा समस्ते सेवन करें। केवल यह किपर सेवन करने को हेब ताहा आपको ठीक से जानवा को हेब। सेथिपाई वीडियो को संपूर्ण देखंतु। यह थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करने एक रामबाण घरे उपचार अटे। तेबे आसंतु जानिबा आपण यहाकू केमिति बनाइबे एवं यार सेवन किपरि करिवे। सेथिपाई वीडियो को शेष पर्यंत निश्चय देखंतु। ताहा पूर्व ये वीडियो को गोटे लाइक करंतु एवं आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुथिबा बेल आइकन को मध्य प्रेस करंतु। प्रथम रेमेडी को बनाइबा पई आपनको आवश्यक पिंपली जहाकू इंग्राजी रे लॉन्ग पेपर बोली कहा जाई थाए। यह आपनको कौनसी भी तेजराती किंबा पुटुली बनिया दुकान बहुत सहजरे मिल जाव। शीत दिने जदि यार सेवन करा जाए तेबे यह आम शरीर पाई बहुत अधिक लाभदायक होता है। भयंकर भयंकर काश को यह बंद कर दिए। आयुर्वेद रे पिपलीर बहुत अधिक महत्व अच्छी कारण यह विभिन्न प्रकार मेडिसिनाल प्रॉपर्टीज रे भरपूर अटे। केवल यह सेवन करिबार ठीक उपाय जानिबा आवश्यक। आज मैं आपको यार सेवन करने सिखाइबी। प्रथमे आपण एक चमच पिपली नियंतु एवं ताहाकू तावारे पकई यहाकू भल भाव सेकी दियंतु। फलरे जेबे भी आपको यार आवश्यक पड़िबा तेबे तुरंत आपण यार सेवन करिपारिबे। धीमा आंचरे आपण यहाकू सेकंतु। यह तुरंत सेकी होई जाए। बेसी समय यहाकू सेकिबार आवश्यकता नाही नहेले यह जली जिबा। 2 मिनिट केवल आपण यहाकू गरम तावारे पकई सेकी दियंतु। कंचा पिपली बहुत अधिक सॉफ्ट होइथाए हेले सेकिबा परे यह गुंड बनाइबा बहुत सहज हो जाए एवं यहाकू अल्प सेकिदेले यह आपणकर थंडा काश पाई आहुरी अधिक चमत्कारी हो जाए। सेतिपाई आपण यहाकू कंचा सेवन न करी यहाकू हल्का सेकी यार सेवन करंतु। यहाकू सेकिदेले आपण हाथ में मध्य यार गुंड करिपारिबे। 1 चमच सेकिकी रखी दियंतु। यह आपणकर बहुत दिन पर्यंत चलीजिबा। एबे जानिबा आपण यहाकू केमिति बनाइबे। सेकी करी रखिथिबा पिपलीरू आपण एमिति 2टी छोट साइजर पिपली नियंतु। जदि बड़ पिपली नेउछंती तेबे केवल गोटिए नियंतु। गोटिए दिन रे आपनको केवल एतिकी पिपलीर सेवन करने को हेब। अधिक सेवन करंतु नाही कारण यार प्रकृति गरम होइथाए। एबे आपण ताहाकू हाथ रे गुंड करि दियंतु। जदि हाथ रे हेउ नाही तेबे आपण याहाकू बाटी यार गुंड बनै पारिबे। एबे आपनको द्वितीय सामग्री एथिपाई आवश्यक ताहा अटे अदा। केवल 1 इंच लंबार अदा आपको एथिपाई आवश्यकता पड़िबा। आमको अदार रसर आवश्यकता पड़िबा। छोट खंड अदारू आपण रस काढ़ी पारिबे नाही सेथिपाई गोटे बड़ खंड अदारू आपण रस काढ़ी एहाकू रखि दियंतु। यार रस काढ़ी आपण स्टोर करी यूज करि पारिबे। आपण खंडे अदा नियंतु एवं ताहाकू ग्रेटर सहायता रे ग्रेट करि दियंतु। एबे आपण एहाकू चिपुड़ी एथिरो रस काढ़ी दियंतु। बंची जाइथिबा अदाकू आपण चाहा बनाइबारे व्यवहार करिपारिबे। थरक पई आमको केवल 1 चमच रसर आवश्यकता पड़िबा। केवल 1 चमच रस काढ़िबा पई आपनको बहुत अधिक परिश्रम करबाको पड़िबा। सेथिपई आपण 2 ରୁ 3 दिन पर्यंत अदा रस को बनै रखि दियंतु। जेमिति आमे पिपली को सेकी रखिदेले। एबे 2टी सामग्री आमको मिलिगला। एबे आपनको एथिपई तृतीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे महू। महू निहाती आवश्यक। 1 चमच महू आपण ही पिपली चूर्ण रे मिसांतु। एबे आपण एथिरे 1 चमच अदा रस मिसांतु। एही जो रेमेडी आमे बनाउछे सकाळे एवं संध्यार सेवन करिबा पई आपण एहाकू थरे बनै रखि पारिबे। आपण एहाकू 3 थर मध्ये सेवन करि पारिबे। सकाळ 2 प्रहर एवं राति सेथिपई आपण एथिरे महू एवं अदा रस एथिरे अधिक मिसाई दियंतु। एहाकू आपण एबे एहाकू भल भाव मिसाई दियंतु एवं तापरे आपण एहाकू 1 चमच दिन को 3 थर सेवन करिपारिबे। 3 वर्ष उपरर पिलामानंकू आपण अधा अधा चमच एहाकू देई पारिबे। जेबे भी आपनको बहुत अधिक काश होउअछि तेबे आपण यार 1 चमच सेवन करि नियंतु। एहा सहित जदि आपणकर गला रे स्वेलिंग अछि एवं गला फुली अछि तेबे आपण निहाती लुण पानी गार्गलिंग करंतु। दिन को जेते थर पारिबे सेते थर गार्गलिंग करंतु। देखिबे आपणको बहुत आराम मिलिबा। भाइराल संक्रमण कारणरू
आजिकल काश हेउअछि जते भी मेडिसिन सेवन करंतु ताहा एते शीघ्र छाड़ी न थाए सेथिपई एहार सेवन करने सहित लुण पानी गार्गलिंग बेस्ट अटे आपणकर थंडा काश भल करबा पाई। एबे जानिबा द्वितीय उपचार विषय रे। जदि आपणकु बहुत अधिक काश हेउअछि एवं जदि आपणकर छाती रे कफ जमी अछि तेबे ताहा पाई पिपली बहुत अधिक चमत्कारी होइथाय। सेथिपई आपण सेकी रखिथिबा 2टी पिपली नियंतु एवं ताहार गुंड बनै दियंतु। एबे आपण गोटे पात्र रे कम रु कम 200 ml पानी नियंतु। एहा आपणको मात्र 1 कप बनैबाकू हेबा माने 2 कप पानी आपण एथिपई नियंतु। एबे गुंड करि रखिथिबा पिपली को एथिरे पकई दियंतु। एहाको आपण 5 मिनिट पर्यंत बॉयल करंतु। एहा ताहार क्वांटिटी रो अधा हेबा पर्यंत आपण एहाको फुटांतु। तापरे आपण एहाको गरम गरम छाणी दियंतु। एबे आपणकर एही रेमेडी बनी प्रस्तुत। भयंकर रो भयंकर बसी जाइतिबा कफकू काढिबा पाई एहाको रामबाण घरे उपचार अटे। चेष्टा करंतु आपण एहाको एमिति ही पीबाकू। जदि एमिति पिता भल न लागे तेबे आपण एथिरे 1 चमच महू मिसाई एहार सेवन करि परिबे। हेले गरम गरम पीबे। जदि एहा भल काम देबा महू मिसाई पीबे। जदि आपणकू एहा अल्प उषुम होला पर जाई पीबाकू पड़िबा सेथिपई आपण एहाकू विदाउट महूरे गरम गरम ही पियंतु। देखिबे आपणको बहुत फायदा मिलिबा। चाहा पीला भली धीरे धीरे आपण एहाकू पियंतु। देखिबा आपणकर छातीरे जमा समस्त कफ तरली लाटिन बाटे बाहर जीवा। आज मैं आपणकू 2टी घरे उपचार बनैबा सिखैली। 2टी जाक उपाय आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करबा पाई बहुत अधिक लाभदायक होइथाय। केवल 3 दिन आपण एहार सेवन करि देखंतु आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या संपूर्ण भल होइजिबा। तेबे आपणको भिडियोटी किपरि लागिला आमको निश्चय कमेंट करि जणांतु एवं भिडियो को गोटे लाइक करंतु। धन्यवाद।